शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। बोली अम्बे महारानी की। सुमिरन हो गया सबका और सीधे सीधे हम चलते हैं ठाकुर जी के चरणों में, भगवान श्री कृष्ण के चरणों में चलते हैं, क्योंकि माता सबन ने मना लेंगे, गणेश जी मर गए होंगे, हम तो फेरावाए पहुंचे हैं। तो सीधे किशोर के चरणों में चलते, किशोरी जी के चरणों में नटवरनंद किशोर की चिन्मय लीलाओं के साथ में उनका आनंद लेते हुए, रसमय भाव से सुनते हुए और आनंद लेते हुए चलते हैं। तो जिक्र उस समय का है जब भगवान श्री कृष्ण ने यज्ञ करवाई, तो यज्ञ में ब्रजवासी भी गए थे और राधा जी भी गई थी। तो राधा जी गई थी तो वहां रुक्मिणी उनकी पत्नी भी थी, तो जगह जगह राधा राधा का नाम हो रहा। और एक बात बताओ कि जब पति के संग में तो और दूसरी औरत को नाम ले जाओ तो पत्नी कैसा लगेगा? खराब लगेगा। तो रुक्मिणी ने आकर के ठाकुर जी से, भगवान श्री कृष्ण से पूछा कि कौन है ये राधा, तुम जिसके ख्यालों में खोए रहते हो और दुनिया कहती है कृष्ण कृष्ण तुम राधा राधा। ठाकुर जी बोले जाकी समझ में ऐसे ना आएगी। तो भगवान ने गरम गरम दूध दिया है पात्र में, लोटा कह लो, गिलास कह लो, कचू कह लो। तो उसको लेकर के रुक्मिणी जी गई कि राधा जी को जाके दे देना और कह देना कृष्ण ने भेजा ऐसे पी लो। तो बिल्कुल खोल तो दूध जाके नहीं और राधा जी के लिए दे दिया रुक्मिणी ने और कहा कि ये ठाकुर जी ने भेजा आपके लिए। तो एक बार भी उन्होंने नहीं सोचा और पूरे दिन दूध है एक बार। तो जब पी लिया उन्होंने दूध, लौट करके रुक्मिणी भगवान श्री कृष्ण के पास में पहुंची तो उनके शरीर पे क्या पड़ गए? छाले पड़ गए, बड़ी विडंबना। तो वहां किसी कवि ने सुंदर बात कही कि कृष्ण की थी दीवानी और कृष्ण के नाम से जी गई, गर्म दूध कान्हा ने भेजा उसे हंस करके राधा। और राधा जी को जब पास में बुलाया तो छाले पड़ रहे हैं। तो ठाकुर जी ने कही देख भाई रुक्मिणी, मैं जाके हृदय में वास करता हूँ और राधा मेरे हृदय में वास करते हैं, अंतर कोई नहीं है, हम दोनों एक ही हैं, केवल शरीर अलग है और आत्मा और अंश क्या है? एक ही है। तो ठाकुर जी से फिर राधा रानी ने हालचाल पूछे। तो राधा रानी से कहा ठाकुर जी ने कि आप गिनती जाओ तो मैं अपने हाल बताते जाऊंगा। तो पहली उंगली करी राधा रानी ने, तो क्या बताया कि एक मेरा दाऊ भैया, और नंबर 2 दूसरी उंगली करी और मेरे दो मैया, 2 है गई। और तीसरी उंगली करी 3 नेत्र वालो भोलेनाथ है। बात समझ में आई? तो हाथ खड़े करो एक बार और ठाकुर जी का लगा जयकारो, बोली वृंदावन बाकी बिहारी लाल की। और एक मेरा दाऊ भैया और मेरी 2 मैया, एक मेरा दाऊ भैया और मेरी 2 मैया, 3 नेत्र वालो भोलेनाथ है। एक मेरा दाऊ गिनती क्या आ गई? 3 रह गई, 4। आप बोलते जाइए, मैं बोलता जाऊंगा। क्या नंबर आएगा? 4 पे। 4 मुख वाले चोर मन में लजे, 5
पांच पंडा मेरे संग में सजे। अब चार मुख वाले चोर कौन है? चार मुख थे ब्रह्मा जी के। ब्रह्मा जी ने देखा कि सब लोग कहते थे कि कृष्ण कौन है? नारायण का अवतार है। लेकिन ब्रह्मा जी ने देखा और ब्रह्मा जी को शंका पैदा हो गई कि ऐसा व्यक्ति जो घर घर माखन चुरा तो घूम रहे हुए, गैयन चरा रहे हुए और झूठे कूटे खाए हुए, जिह्वानन के, ऐसा व्यक्ति पर ब्रह्म कैसे हो सकता है? इसकी परीक्षा ली जाए। तो ब्रह्मा जी गए और गैयन ने चोर के ले आए। तो ठाकुर जी ने पूरा ब्रह्म लोग हथियाए। कौन को? ब्रह्मा जी को। तो पहले चार मुंडे फेंके रह गए, तीन। अरे चार मुख वाले चोर मन में लजे, पांच पांच पंडा मेरे संग में सजे। छठ पूज मारी प्राण पूज ना तजे, छठ पूज मारी प्राण पूज ना तजे, सातों सुरों से मेरी बांसुरी बजे। अब क्या आवेगी? आठ सात रहेगी। और आठबो में ऊंचिया चराई बन बन गैया, आठबो में ऊंचिया चराई बन बन गैया, डोलों की डोली लेके साथ में, एक मेरा बाबू भैया और मेरी दो भैया। कैसे भैया? बहुत बहुत बंदर अभिनंदन ताऊ जी का प्रणाम करता हूँ। और देखो एक बात बताओ, मजा ना आयो? आनंद ना आयो? तो ताली भाली तो बजाई ना रहेगा, सुबह से आनंद आएगा। अब एक नई बात के ऑर्डर के बने ऑर्डर के बने फ्रॉड, ऑर्डर के बने गॉड आके अरे मीरा के पिन कोड, मुक्ति को सीधो रोड, दुनिया को हमें लोड बाके बिहारी जी। दाऊदी के राइट हैंड, अरे दाऊदी के राइट हैंड, रुक्मणी के हस्बैंड, राधा के बॉयफ्रेंड बाके थोड़ी देर पहले एक भैया यहाँ बात कर रहे थे, तो कह रहे अब कहा धरे हुए धीरे, अब कहा धरे हुए नाज नाज तो ले गए। मैंने कि कोई बात ना है, नाज ले गए तो कोई बात ना है। ये रंगीलो राजस्थान है या ढूंढ नो बहुत नाज निकले। जय हो। अब क्या नंबर आएगी? नो। अरे नौ प्रकार की हम भक्ति से मने, दसों दिशा के हमने राक्षस हने। अरे नौ प्रकार की हम भक्ति से मने, दसों दिशा के हमने राक्षस हने। गेंद बल्ला खेले हम 11 जने, गेंद बल्ला खेले हम 11 जने। अब यहाँ एक बात पैदा होती है कि जो क्रिकेट है, गेंद बल्ला को जो खेल, कुछ लोग कहते हैं कि बाहर का खेल है, ये विदेश से आया हुआ खेल है, भारत को खेलना है।
लेकिन हमारी संस्कृति और हमारी सभ्यता इतनी पुरानी है कि पूरे विश्व में जाके बराबर पुरानी सभ्यता संस्कृति को अब की बात कर रहे हैं जी। और हमारे यहाँ तो द्वापर में 5000 साल पहले खेल लो मैच। अब कैसे जब बात प्रमाणित करती है, माता बहनें गान गाती हैं के काली देह पे खेल आया और मेरो मारो कन्हैया। अरे 9 प्रकार की हम भक्ति से मरे, 10 दिशा के हमने राक्षस हने। गेंद बल्ला खेले हम 11 जने, गेंद बल्ला खेले हम 11 जने और 12 सुदर्शन में कितने खाने हैं सुदर्शन में? अरे और हम ही हैं रास रचैया, ही है नाग नचैया, हम ही हैं रास रचैया, हम ही हैं नाग नचैया। बंसी से भोरा बाटो मात है, एक मेरा बाबू भैया और मेरी दो भैया, इनके वालों भोले ऐसा भी बड़ी सुंदर बात कह रहे थे धौलपुर। लेकिन मैं एक बात बता दूं, बात धौलपुर नहीं, मैं यूपी का रहने वाला हूं और यूपी का जो तो पता रहेगा तो एक ही जगह रहन सहन खान पीन भाषा बोली सकेगी हमारी है कि नहीं। तो राजस्थान का वास्तव में इतिहास में पहला नंबर है, क्योंकि ये जो भूमि है बड़े बड़े महापुरुष और बड़े बड़े बलवान और वीर योद्धा पैदा हुए। इस धरती ने बड़े बड़े योद्धाओं को पैदा किया है। जहाँ धरती में तो ऐसे ऐसे वीर जन्मे हैं कि बिन की तलवार की कंकार के माए महिलाओं के गर्भ गिर जाया करते थे, गर्दन कट जाती तो खड़े होते लगते मिल गए एक पैर तक, एक पैर का मतलब 3 घंटा। इतनी उज्जवल भूमि है, इतनी पूज्य भूमि है। तो राजस्थान की ओर कबू कबू पहना है जब पूरे भारतवर्ष में जय हो। अब गिनती कितनी आ गई? क्या आ गई? अरे 13 दिन की उम्र मारे 27 दियो। 27 देखो 6 जना की उम्र में तो पूत न मार दी भगवान जी ने। 13 जना के भय तो कंस ने दूसरे व्यक्ति को भेजा जिसका नाम 27 था, फिर 55 को भेजा। अरे 13 दिन की उम्र मारे 27 दियो, 14 वर्ष वास मथुरा में कियो। अरे 15 कृष्ण पक्ष प्रेम रस पियो। कितना? 15 प्रेम रस, अरे 15 कृष्ण पक्ष प्रेम रस पियो। 16 कला से अब काम कर लियो। अवतार है वो बोली
वृंदावन के बिहारी लाल की। अब क्या नंबर आएगा? 17। और भाई मेहरबानी हम पे बाबा नंद की, भाई मेहरबानी हम पे बाबा नंद की, 17 बार भागी पलटन जरासंध की। कंस का साला कौन था? जरासंध। जरासंध ने भगवान के ऊपर कंस को मार दिया भगवान ने, तो साले साहब भीतर रोष भर रहे हो तो जाके मारे, चल दिए लड़े को। लेकिन कितने बार परास्त किया था ठाकुर जी ने? 17 बार। ठीक है, तो 17 बार। अब बात नंबर कितने की? 18 दिन लड़े लड़ैया, 19 भैया, 18 दिन लड़े लड़ैया, 19 भैया। 18 जो गिनती है बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट गिनती है, क्योंकि महाभारत का जो युद्ध था कितने दिन चला? 18 दिन। और 19वें दिन तो 5 पांडव और 6 को ठाकुर जी नारायण बेच जिंदे बच्चे और बाकी भाग ऐसे ही लाते भैया। और 18 दिन लड़े लड़ैया, 19 भैया, 18 दिन लड़े लड़ैया, 19 भैया। 20 की कमाई दोनों राजस्थान की भूमि पे ठाड़े हो। मैं यहाँ तो भीतर से मानना रही, एक बार तो जयकारा लगाई दे। बोलिए वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप की। और बप्पा रावल को नाम तो सुना होगा, बप्पा रावल की, राणा कुंभा की। जो भैया ऐसे ऐसे वीर है, राणा सांगा। हमारे इतिहास को भी खेल छुपाया गया है, तोड़ मरोड़ के हमें बताया गया है, मुसलमानों को ज्यादा पढ़ाया गया है, और जो हमारे महापुरुष और योद्धा वीर थे उनको बहुत कम बताया गया है। कैसे ऐसे वीर करे कि अभी हमने तुम्हें नाम होना पता इसकी तो बात छोड़ो। अब गिनती क्या आएगी? 20 आएगी। अब क्या आएगी? अरे 21 बार फरसे का प्रहार करके, 2200 सिद्धियों को सवार करके, 23 अवतार अब तक धार करके। कितने अवतार है? देखो ठाकुर जी के अवतार कितने रहेंगे? 23। और अवतार कौन सा है? 24वां। अरे 23 अवतार अब तक धार करके, 24 में का विचार करके। अब 24वां अवतार कौन को है? कल की भगवान अवतार लेंगे, संबल जिला उत्तर प्रदेश में, वहां पे लेंगे, विष्णु ब्राह्मण के घर जन्म लेंगे। और संबल में एक पाठ टंगा हुआ है, कहते हैं कि जो व्यक्ति इस पाठ को उतारेगा वही कौन होंगे? कल की भगवान। क्योंकि गहरे गहरे की दो का इतना पहाड़ टंगो है, उन्होंने समझ लो पाठ का पहाड़ है। कितने है? 23 है कि 23 अवतार अब तक धार करके, 23 अवतार अब तक धार करके, 24 में का विचार करके। पढ़िए अदपर में मिया, देखो बहुत देर से उपदेशक बातें भी हो रही हैं, क्योंकि जो सांस्कृतिक कार्यक्रम कराए जाते हैं केवल सुनने को और मौज लेने को ना कराए जाते। इससे क्या है कि हमारी आगे आने वाली पीढ़ी सीखे, इन मार्गों का अनुसरण करे।
कुछ पता चले हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता के बारे में, इसीलिए प्रोग्राम कराया जाता है। और दूसरी बात है कवि, तो कवि क्या होते हैं? समाज का दर्पण होते हैं, आईना होते हैं। जैसा समाज करता है वो वैसा ही लिखता है, क्योंकि कहते हैं जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंच जाए, और जहां ना पहुंचे कवि वहां पहुंच जाए ओ अनुभवी, और जहां ना पहुंचे अनुभवी वहां पहुंच जाए सबन के ताऊ मतलबी। और देखो कुछ उपदेशक बात है किस प्रकार से कहते हैं कि संगीत वह शक्ति है, हर स्वर में बसे हैं राम, और रागी जब सुनाए रागिनी तो रोगी को मिले। और आराम ऐसे ही ना मिलेगो, कैसे मिलेगो? ओ, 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 पहली उपदेशक बात आ रही है कि विद्या पाई विवाद करे, ऐसे विद्वानों का क्या होगा? कक्षा 8 की क्लास में मैंने एक श्लोक पढ़ो कि विद्या ददाति विनयम विनयादि आदि पात्रताम पात्रताम धर्मापनोति धनात् धर्मे तते सुखम। पर अब के विद्वान कैसे हैं? आड़े ठाड़े तिलक लगा लेंगे, नार में घटमाला पहन लेंगे, और एक बनिया ऐसा होगा में जैसे कि कुत्ता रख गई नार में पाया फंसा दिया हो। ठीक है, और जाट होने के लिए बात लगा देंगे, बात होने के लिए बीच में से लगा देंगे, सवेरे भी संजानु चैन ना लेंगे, परोस में कहूए जीवन ना देंगे, और सवेरे सवेरे 2 चांद के मुड़ा नहीं फरमा देंगे। सोनू तो कलेऊ जमाना होगा को, और फिर जाके को पूछ ले तो अरे भैया हमें भगत जी, अरे भगत जी तो बड़ी सुंदर बात। अरे विद्या पाई विवाद करे, ऐसे विद्वानों का क्या होगा? निर्बल के संग निर्बल के संग निर्बल के संग करे, अनित्य से बलवानों का क्या होगा? अरे डोला बोला मन में बनेरा, आज को मन सुलभंगा है। अरे डोला बोला मन में बनेरा, आज को मन सुलभंगा है। जिंदे बाप तू रोटी न जन बरो न भाई दियो। एक समाज में बहुत इस बात को खैर मैं अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकता, लेकिन बड़ी सुंदर बात है। बेटी की हत्या करवाए रे, अरे बेटी की हत्या करवाए रे, ऐसे मेहमानों का क्या होगा? और माँ बाप की सेवा न करे, ऐसी संतानों का होगा। देखो माता जा साइड बैठी है, माने माने कवि लिखता है और हम जैसे बोलते हैं। अरे घर घर में भगतानी है गई, माला रोज फिराए रही है, और क्या है और पति अपने में देती पनिया चक मदीरा। अरे चांद का
अरे जानकार ही दगा करे तो अनजानों का क्या होगा। जो बताओ कोई पुलिस बात बना बैठो जा। ओ हो तो कौन सा मंजिल खुले जा रहा है। बाबू महाराज की अब कौन सी बात है। अरे जानकार ही दगा करे तो अनजानों का क्या होगा। और रिश्वत ले रहे हो आई जी चौकी थानों का। जो तो बोल रहे हो तुझे पूरी रात चलते रहेंगे, लेकिन लास्ट बात और बोल रहा हूँ। या कलयुग में कहा बताऊं घर घर में मुक्का है। अरे या कलयुग में कहा बताऊं घर घर में मुक्का है। मर्दन को पीवे बीड़ी ना याद पैर पी रही है। समाप्ति होने लगी बहुत देर का मैं बोल रहा हूँ। ठीक है हम चलते चलते श्याम के बिना तुम आधी, श्याम के बिना तुम आधी, तुम्हारे बिना श्याम आधे। और हाथ उठा लो ऊपर, ताली तो बजा देगा ना। हाथ उठा के कहना का ओ राधे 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 राधे। बोलिए बाबू महाराज की, बोलिए गणेश।